भाई राव साहब मलक साहब राणा साहब रजा रहे हैं आप देखो बटन पूरा माहौल है गाना कटेगा यो मटन है बकरा को गोश्त ये बकरा को गोश्त है यो देसी मुर्गा की जो है पूरा पीस है और यो देसी मुर्गा में चना चिकन है इडली में ये पराठा ये आलू वाला ये दूसरा ये रोटी पूरा शहरी राणा इशफाक ने माशाल्लाह ज़बरदस्त हमारी करवाई है बड़ो मज़ो आ रहा है बहुत मज़ो आ रहा है राणा इशफाक अल्लाह पाक को नजर दे राणा इशफाक ने सानू खवाई है ठीक